जेसीबी अपने बैकहो और एक्सकवेटर में कम से कम 25 से ज़्यादा डिफरेंट अटैचमेंट्स का ऑप्शन देती है। ये वाला पर्टिकुलर जो है ये बैकहो के लिए, जैसे कि ये बकेट है, 19,000 रुपीज़ इसका एक शोरूम प्राइस है और ये मेजरली नैरो डिगिंग के काम पे आता है। उसके अलावा एक रोलर दिया हुआ है हाइड्रोलिक वाइब्रेटर के साथ में। उसके अलावा जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है ये, जो कि है रॉक ब्रेकर। अगर जेसीबी एक्सकवेटर की बात करें तो इसका प्राइस इतना होता है जितने में आप आराम से महिंद्रा थार ले सकते हो, 20 लाख के आसपास होता है। ये वाला बैकहो का है, इसकी प्राइस चालू होता है 4.5 लाख रुपए से, और जो सबसे महंगा वाला है HM360 उसका प्राइस 10 लाख रुपीज़ है। और इम्पैक्ट रेट पे डिसाइड होता है कि इनका प्राइस क्या है। जितना प्राइस हाई होगा उतना इम्पैक्ट रेट भी हाई होगा, मतलब 1 मिनट में उतनी बारी ऊपर और नीचे करेगा। वीडियो अच्छी लगी तो गिव इट अ थम्स अप एंड डू सब्सक्राइब टू दिस चैनल।